Hi guys, so we are at the Indira Gandhi International Airport or Delhi International Airport. I have already checked in my luggage. This is time for me to go back from India to Australia, which is my second home. I came to drop my parents. It was just a mere 3 days trip. It was a super quick one, and now I'm going back. These are the custom shops that I'm showing you at the moment. So while going back, you see a lot of shopping opportunities. So you see cosmetics, confectionaries, and lingeries, liquor, electronic items or any devices that you would like, perfumes, toiletries, whatever you can think of, you would be getting there in the Indian airport, because that Delhi airport is extravagantly awesome and it has a lot of opportunities for you. Plus it has a lot of food items which you can grab on your way back to flight. So these ones were really tempting. I somehow closed my eyes and went ahead. But whenever I come to India, especially the chaat or the street food, I really love it. So whilst going back, because it was just a 3-day trip, I couldn't eat more and I had to take care of myself and my health, because I had to join my office as soon as I come back. So I did not eat much while my stay. So when I was going back, I was thinking now is the time for me to relax and have some meal. So I eat like a crazy junkie. This is where the food court is. If you see that at the top, like, so that topmost spaces that you can see are some, or I should say bunch of restaurants which are really famous and really tasty. It serves delicious food. So I had a long time until my flight. So I went there, made myself comfortable and had my binge. And please, please, please do not judge me from what I'm eating, because I have eaten a lot more than you guys can expect. So let's take you upstairs. Delhi Street, McDonald's, Domino's, KFC, currychickenidli.com, Coffee Bean, Subway, Burkos. तो काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग दिख रहा है मुझे यहाँ पे. I came for something else, but let's have a look. अब हम आ गए हैं दिल्ली चाट में, जो कि यहाँ पे और मैंने गोलगप्पे लिए हैं, देख सकते हैं आप. मैं थोड़ी पेट पूजा करूँगी and then I'll be back. अब आप लोग थोड़ा फील लेंगे एयरपोर्ट की आवाज़ों का, बिकॉज मैं पर्पसली वॉइस ओवर नहीं करूँगी. आपको असली की सारी साउंड सुनाई देंगी मेरी आवाज़ के साथ, और वहाँ जो मैंने रिकॉर्डिंग की थी वो आपको सुनाई देगी, सो दैट यू टेक द फील ऑफ द एयरपोर्ट. बहुत ही अमेजिंग राज कचौरी थी. वैसे जब मैं वापस जा रही थी तो मुझे ये आर्ट पोर्ट दिखा. इट वाज रियली एक्साइटिंग और काफ़ी अच्छी इंडियन आर्किटेक्चरल थिंग्स थी यहाँ पे. प्लस यहाँ पे म्यूज़िक चल रहा था और उसी के सामने ये स्पोर्ट्स बार था जिसमें यू विल फाइंड अ लॉट ऑफ बूज टू मेक योरसेल्फ हाई. और ये है एक स्कल्पचर जो कि दिल्ली को रिप्रेजेंट करता है, दिल्ली एयरपोर्ट को. मुझे अपनी फ़्लाइट देख के काफ़ी खुशी हुई, बिकॉज इट वाज अ लॉन्ग ट्रिप. और ये है मैंडेट आजकल की दुनिया में ये डिपार्चर वीडियो, टेक ऑफ वीडियो बहुत लोग डालते हैं. मुझे भी बहुत पसंद होता था एक टाइम पे विंडो सीट पे बैठना. आई यूज्ड टू लव एंड अडोर इट, बट अब मैं आयल प्रेफर करती हूँ, बिकॉज क्योंकि ये छोटी जर्नी थी यहाँ से थाईलैंड तक था. सो आई सैट ऑन द विंडो जस्ट फॉर यू गाइज. अब ये मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ एंटरटेनमेंट स्लॉट के. वहाँ पे कौन कौन सी मूवीज़ थी, इंडियन मूवीज़ कौन सी थी. ये था एक टेबल जो फोल्डिंग टेबल होती है जिसपे आप खाना खा सकते हैं. बट इस फ्लाइट में अच्छी चीज़ ये थी कि हमारे पास ये होल्डर भी था जिसमें अगर आपको खाना नहीं खाना है, सिर्फ आपको ड्रिंक है, तो आप ड्रिंक रख सकते हैं. आपको पूरी टेबल खोलने की ज़रूरत नहीं है. ये था ये बस जो थी उसमें स्लॉट काफ़ी अच्छा था. देखो कितनी अच्छी लेग स्पेस है मेरे पास. और ये जो फुट रेस्ट है ना, ये पूरा मूड बना देता है, क्योंकि आपके पैरों में बहुत दर्द होता है. You actually feel very tired because you're not able to rest your feet. And most of the flights जो होती है उसमें जो ये फुट रेस्ट होता है ये प्रीमियम इकोनॉमी में आता है. बट इस फ्लाइट में था ये इसमें बाय डिफ़ॉल्ट ये इकोनॉमी में है, विच इज़ अ वेरी गुड थिंग व्हेन यू आर डिसाइडिंग फॉर लॉन्ग फ्लाइट्स. लाइक आई हैड अ रियली लॉन्ग फ्लाइट. ये मैंने थोड़ा एक वीडियो बनाया कि मैं अपने सीट की तरफ जा रही हूँ तो कैसे है फ्लाइट, किस तरीके से है अंदर से. Thai Airways is a pretty decent flight. I should say that it's above decent actually. It is a really good flight. Fortunately, I got the middle seats. Then they were all unoccupied, so I really slept well. Leg space. I mean, it's in economy. You really do not get this type of leg space. ये जो मेरा aircraft था, ये था थाईलैंड से मेलबर्न के लिए. एंड मैं जो एयरक्राफ्ट का नंबर है वो नीचे वीडियो में मेंशन करूँगी. इसमें भी फुट रेस्ट था जैसे कि आप देख सकते हैं. और आई वाज द लकी वन जिसको मिडिल सीट्स, ये एक्चुअली कोट हैंगर होता है, तो आपके अगर जैकेट्स या कोट्स है तो आप इसको बाहर निकाल के पुल करके आप अपना टांग सकते हैं.
ये खाना आया था. सो मेरे साथ ये ट्रेजेडी हुई थी कि मैं वेजिटेरियन हूँ. आई डोंट इवन ईट एग्स. और मेरा मील रिक्वेस्ट जब मैंने डाला था इट डिडंट वेंट थ्रू. तो मैंने कुछ करके आई हैड अ लॉट ऑफ अंकल चिप्स के पैकेट्स. 2 तो थे. दैट्स अ लॉट फॉर मी. सो ये सांभर वड़ा था. तो मैंने क्या किया, वहाँ पे थोड़ा ब्रेड बटर लेके उसको बीच में अंकल चिप्स डाल के और जो पोटैटो सैलड होता है वो डाल के मैंने एक अच्छे से सैंडविच रैप या काइंड ऑफ बर्गर बनाया. तो वो ही मैंने खाया और फिर उसके बाद मुझे ब्रेकफास्ट में ये मिला. द गुड थिंग विद मी वॉज कि मैं ये कैप्चर कर पाई वापस जाते जाते कि फ़्लाइट कैसी दिखती है खाली. मगर ट्रस्ट मी गाइस, व्हेन यू आर लीव द प्लेस एज इफ इट इज़ योर ओन होम. इतनी गंदगी मत मचाओ कि जो फ्लाइट स्टूवर्ड्स हैं वो आप लोगों की फ़्लाइट के बाद फेड अप हो जाएं. Okay, so now I'm at Melbourne Airport Domestic Terminal, and let's have a look. That is WH Smith, Peter Alexander, McDonald's, Amkill, Pink Asian, all the restaurants of Porto, Subway, Vietnamese, rolls. So it's quite interesting actually, if you can see. There's goose juice, the heart of Australia. And there's Macau. Macau. You won't be disappointed at this one, it's pretty good. So now from domestic airport I'll go to Canberra और ये थी मेरी जर्नी.